फ्रेंड्स, ज्योति किचन में आज मैं लाई हूँ आपके लिए इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा की रेसिपी। ये सर्दी और खांसी में बहुत ही जल्द आराम पहुँचाता है और ये पीने में बहुत ही अच्छा होता है। इसे मैं अपने घर पे भी हमेशा बनाती हूँ। इसके लिए आपको ज़्यादा सामान की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसके लिए हमें लौंग, दालचीनी, गुड़, गोलकी, तुलसी पत्ता और अदरक की ज़रूरत पड़ती है। मैंने लगभग 8-10 लौंग लिए हैं। इसके लिए मैंने एक पैन पे लगभग 3 कप पानी चढ़ाया है। पानी को हम गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम सारे सामग्री को इसे कूट लेंगे। इसे हमें मिक्सर में नहीं बल्कि दरदरा ही रखना है। इसमें मैंने दालचीनी, गोलकी, अदरक, लौंग और इलायची यूज़ की है। इसे अच्छे से हमें कूट लेना। ये देखिए, इसे हम इस तरह से तैयार कर लेंगे और जब पानी उबल जाए तब हम इसे इसमें डाल देंगे। तुलसी पत्ता को भी आप चाहो तो इस पे कूट कर डाल सकते हो और या ऐसे भी डालने से ये पानी में खौलने से इसका असर आ जाता है। अब हम इसे पहले तेज आंच पे अच्छे से खौला देंगे। जब ये खौल जाए तो हम गैस के फ्लेम को कम कर देंगे और लगभग 5 मिनट तक इसे पकने देंगे। 5 मिनट में हमारा काढ़ा अच्छे से तैयार हो जाएगा और लगभग जितनी हमने पानी डाली है उसकी आधी क्वांटिटी होगी तो काढ़ा बिल्कुल तैयार हो चुका है। इसमें मैंने गुड़ को यूज़ किया। गुड़ सर्दी खांसी में बहुत राहत पहुंचाती है। जब गुड़ हमारा अच्छे से घुल जाए इस पे तो हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और अब हम इसे एक कप में छान लेंगे और इसे हम गर्म गर्म पिएंगे। ये बहुत ही जल्दी हमें राहत पहुंचाती है और इम्यूनिटी को भी बूस्ट करता है। आप एक बार घर पे बनाओ और कमेंट करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो।